मास्टर जी लुक सेंडर बोल रहे हो वीडियो वाले थोड़ा एक थोड़ा जगह दी स्टील के लिए डन ना वन सेकंड ना मास्टर जी सेंडर सर लुक क्या मैम लुक ओके ओके हां थैंक यू या सेंटर लुक ओके थैंक यू चलो चलो चेकअप पहला मदर है आज कल जाए मैं कुछ कर पाऊंगा हां क्या बोले ए टीवी कार्ड का बोल ले लो बोल लो सेंटर लो अभी सेंटर लो मैं जानती हूँ आप सबने जब छोटे थे तब सुनी होगी रट्टी भी होगी सो द कविता इज लहरों से डरकर नौका कभी पार नहीं होती कोशिश करने वालों की हार नहीं होती नन्ही चींटी जब दाना लेकर चढ़ती है चढ़ती हुई दीवारों से 100 बार फिसलती है आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कम ऑन टुगेदर कोशिश करने वालों की हार नहीं होती बस ऐसी ही कोशिश की देयर वाज अ ड्रीम एंड टुडे दैट ड्रीम इज गेटिंग कन्वर्टेड इनटू रियलिटी Well, everybody dreams, and today somebody dreamt for many people around here. You know, somebody dreamt that jitne logon ke paas talent hai, unko ek acha platform milna chahiye. So I welcome you all to the launch party of HOP. Now, House of Performance ek bahut hi unique concept hai, and for that, main chahte hu ek bar HOP ke liye ek bar zordar taaliyan ho jaye, and I welcome all our distinguished guests and judges. It is my privilege. Pride and honor to be part of this entire family and when I call a family you all are part of the HOP family so this is the first of its kind the first ever digital reality show pehli bar reality show digital platform mein hone wala hai and like you all know that there are 5 categories dancing singing acting
And this time we are also considering music. Now music, if I'm not wrong, has two parts, solo and group. आज तक कोई भी रियलिटी शो में म्यूजिक को इतना वेटेज नहीं दिया गया था जो होप दे रहा है. तो एक बार जोरदार ताली आ जाए फॉर सच अ वंडरफुल थॉट. एंड या आई थिंक वी हैव बिफोर आई कॉल आवर लवली जजेस ऑन द स्टेज, मैं चाहती हूँ एक बार जो हमारे दो पिलर्स हैं उनके लिए जोरदार तालियां हो जाए. We are waiting for Leslie sir, but let me introduce to you our jury members. Now starting with somebody I really, really adore a lot, somebody I've been inspired by. From the streets of Paris to the gully and nukkad of Mumbai, from the ghats of Shillong to the sheris of Ahmedabad, from beautiful Kashmir to super gorgeous Kanyakumari, bas inhi ke charche hai. Now he's won two national awards. Trust me, if I am giving any introduction to him, it'll be not fair. Ek baar zordar taaliyan ho jaye for Ganesh sir. Come on everybody, I request him to please join us on the stage. He is one of the four jury. Sir, aap baitho uske pehle. I will not miss this chance. Can you please share some few words? क्या बोलूँ? ये कहूँगा कि first time मैं किसी reality show पे judge ऐसे आया हूँ, लेकिन concept बहुत unique है, कुछ अलग है इसमें, तो बहुत मज़ा आएगा. वो डांसर्स जो डिजिटल प्लेटफॉर्म के थ्रू मुझे मिलेंगे उनको देखने के लिए, बस यही कहूँगा, ऑल द बेस्ट. सो यूजुअली व्हाट डू यू लुक इन अ डांसर, लाइक व्हाट इज दैट वन थिंग व्हिच स्ट्राइक्स यू, यू नो लाइक दैट वन थिंग व्हिच हैज अ स्पेस इन योर हार्ट? फेस, फीलिंग्स, एक्सप्रेशंस, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी. थैंक यू सो मच सर. ऑलराइट, नाउ आई रिक्वेस्ट प्लीज बी सीटेड. And now I request Rashmi to please join us on the stage. She's this Gujarati chokri who has made us so proud. She's a popular Indian television actor known for her role as Tapasya in the popular television series Uttaran. She's seen doing dancing moves in Jhalak and doing stunts in Khatron Ke Khiladi. And I've met her once in Jaipur. I will love to mention this, that you know she's one person who has a golden heart. So, ek bar zordar taaliyan ho jaye for Rashmi. Rashmi, I'm also going to ask you the same thing, that you know you are a fabulous actor, and we also have Leslie sir. Ek bar zordar taaliyan ho jaye. Sir, I request you to please be seated. So, we welcome Leslie sir, and let's continue. So, Rashmi, what do you look in an actor? What is that one factor which should be there in an actor? Total entertainment, I believe. And for actor, I don't think so, koi limitations honi chahiye. Actor has to be, of course, entertainment ki to bahut zaruri hai. Timing bahut acche hone chahiye. Emotions, aap apni audience ke saath bahut acche se connect karo. That is more important. And I think ये सब मुझे सिर्फ मेरे dancing की वजह से मिला है. And yes, मेरे seniors से भी मैंने काफ़ी कुछ सीखा, which I'm going to definitely share. Thank you. It's so important to have a great panel of jury member. You know, when they are there, you have another level of motivation. And now let me move ahead. Now this gentleman, what do I say about him? Before that, we have Harshi Mad. I request Harshi to please join us. Ek baar zordar taaliyan ho jaye. She's a UK-based singer, and she has done shows all across India, internationally, UK, Australia, America, Africa. Well, have you been to Africa? Do you know Swahili? A little bit. So, Jambo. Habari gani zuri sana. So Harshi, tell me, what do you look in a singer? Like, tell us something about your journey. Tell us one thing which is so important to be a star. I think a natural flair along with a lot of confidence and believe in yourself. That's very important. And obviously a God gift definitely always helps, I guess. So
So she was a finalist of Indian Idol and Saregama, and it is amazing to have you. And now this gentleman I'm talking about, ek baar zordaar taaliyan ho jaye for Sanjeev Rathod, and he's a very famous musician. Unhone bahut sare Hindi movies mein music diya hai. And I think music is something, you know, which I feel is equivalent to medicine, you know, it always heals. And you actually time travel when you listen to some good music. So I'm not going to ask you any question. Ek line, maybe. Or maybe you want to sing a song, or would you like to say anything? Of course, I would just like to say ki, you know, music ke baare mein to yehi keh sakte hain ki it is endless. It is, you know, it is something that I don't think so कि यहाँ हिंदुस्तान में क्या वर्ल्ड में कोई ऐसा नहीं होगा जिसे म्यूजिक नहीं पसंद होगा. बट आई एम यू नो जस्ट होपिंग कि दिस शो रॉक्स एंड आई एम विश ऑल द पार्टिसिपेंट्स ऑल द वेरी बेस्ट. थैंक यू. थैंक यू सो मच. आई विल ऑल्सो लेट यू नो द प्रोसेस ऑफ हाउ यू कैन रजिस्टर. ऑन द 6th द रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट्स. Very simple, you have to upload your video. We will have mentors selecting top 20 in each category. So that means there will be top 100, and in top 100, we will select top 20 who will be performing in front of our esteemed panel of judges. Now, I think this is something which is so important and so easy. Now, you do not have to wait for auditions in this long queue. All you have to do is just shoot your video and send it to us. All right, now let me talk about the two pillars of hope. For the first time when I met them, I could see so much of enthusiasm, I could see so much of passion, and this dream we all made sure had to turn into reality. Calling with us, Zordaar Taaliyan Ho Jaye for Harbijay Singh Gohil. Ek baar Zordaar Taaliyan Ho Jaye. Come on everybody. After successfully exploring the real estate and construction, Harbijay is all set to fly with new wings of entertainment. So how are you feeling today? Aaj aapka sapna pura ho raha hai. Thank you so much. I request you to please be seated. Now, when I met this gentleman, I asked him, you know, what made this dream come true? Like, what is the reason behind it? Is it the hard work, passion, technology, money? What is it? He smiled and he just said, trust, your trust. Zordaar Taaliyan Ho Jaye for the man himself, Hitesh Jani. Come on, the brain behind hope. Unhone ye conceptualize kiya hai, and I think main aur kuch bolu uske pehle, Hitesh, tell us, how are you feeling? This is your baby, so please share some few words. Okay, the journey started just 8 to 9 months back when my son had auditioned for one of the prime channels, and he auditioned for a serial, and he had been selected, but due to certain reasons, like, you know, which I do not want to mention, he did not get a platform. So he was heartbroken, obviously, being a kid at the age of 12 or 13. And so subconsciously this thought was going on my mind, and yeah, suddenly one day, as you already discussed, it was a very funny incident that 3 o'clock in the morning, I spoke to Mr. Gohil, and I called him at my place that I have some concept going on in my head, why don't you meet? So he had to rush in, and because he is my 3M friend all the time. So he came, we discussed the concept, and the concept went on for 2 hours, and that's how things went on, and it became a reality with his help. So yeah, thank you, Mr. Gohil, for being there. Thank you so much. When I was in my school, I was taught, you know, we all have that ability to transform our dreams, our potentiality into reality. Ek baar zordaar taaliyan ho jaye. And now I'm going to hand it over to you, ma'am. And I request all the media, you can ask any questions related to hope, and no personal questions allowed. And now, I would request Leslie sir, first of all, thank you so much. This is so kind of you being here and supporting us. I think that's the reason, you know, why our industry is one, you know. They are there all the time to support each other. So now, golden words from your side. Okay, hello and good evening, and
before we even roll, I want to say all the best, because anybody with a great idea should go forward. I think I had many great ideas, so I'm here today. And especially with all the artists, whether you're singing, you're dancing, you know, in the old days, wo kehte the ki us time mein jab Lata ji di rehte the, and you know, those times of early music, you had to learn your music, you had to learn your craft. Only then you managed to come to a certain platform. Ab bahut kuch change ho gaya hai. But I'm still saying you have to learn your craft. You can become modern, you can perform well, you can look fantastic, you can dance, you can sing. But when you're singing or when you're dancing, whatever, if you don't have your craft learned, if you don't study it, you're not going to go to the next level. And aaj ke zamane mein, I've seen this, India is so superbly talented. India has some fantastic talent from singing, dancing, acting, all of it. And everybody is training, all are learning. Toh sab kahan jayenge? You know, there are so many singers, so many dancers. The ones in the future that are going to make it, and take this from me, are the ones who have passion. They are the ones who are going to make it. Everybody's going to be very good. Those are going to be awesome. So good luck to all the contestants and rock and roll. Thank you so much, Leslie sir. Your journey is very inspiring. And you know, I meet a lot of musicians. I meet a lot of singers. And you know, when I see their profile, they say, I have worked with Leslie sir. That's like one line that every singer adds. So I think Varzordar Taali Aaja, yes, support. Everyone's support is really, really important for us. And now I give it to Mal. There's one very interesting thing about Leslie. He's the youngest man in the room. And that's how his music is also. And I'd like you to clap for this young man. I'd like to ask Ganesh ji, sir, what if there are like 10,000 youngsters who are really talented? Do you think we'll give them an opportunity? How do you feel as a person? Matlab, you are like always there. So how do you feel? What kind of a opportunity do you feel? Will we select all of them? Will we give them an opportunity? Of course, sir. Jitega wahi jiske andar talent hai. Aur talent to bahut se nahi hota hai. लेकिन यही मौका है कि आप अपने आप को प्रूव कीजिए, अपना टैलेंट दिखाइए डिजिटल के थ्रू. बहुत से लोग, जैसे कहा कि उनके लड़के को सिलेक्ट नहीं किया गया, वैसे बहुत से लोग, अब यही मौका है, क्योंकि शायद आप लोगों ने मुझे रियलिटी शो पे देखा नहीं होगा, तो यहाँ पे हूँ जहाँ पे इन लोग सिलेक्ट करेंगे कुछ हंड्रेड्स लोगों को. उसमें से हम लोग के पास आएंगे 20, उसमें से 4 मेरे पास आएंगे. तो मैं यही बोलूँगा कि यही मौका है, मार दो चौका है. मुझे खुद को नहीं पता अभी तक. हाँ, मैं जानू, अभी भी मैं ये कह रहा था मैं डांसर हूँ, कि मुझे मेरे डांस फॉर्म का पता नहीं. मुझे पता नहीं मैं हिप हॉप करता हूँ, लॉकिंग पॉपिंग करता हूँ, या फोक करता हूँ. मैं जो यहाँ से आता वही करता हूँ, जो फेस से आता वही डांस करता हूँ. तो माई डांस फॉर्म इज फीलिंग्स एक्सप्रेशंस. नहीं, एक और सवाल आपसे पूछना था कि अगर 4 के बदले 40 होते हैं, 400 बच्चे हैं जो सच में बहुत टैलेंटेड हैं, क्या आपको लगता है वी कैन गिव देम एन अपॉर्चुनिटी? या वी विल गो फॉर सीजन 1, 2, 3, 4, 10, 20 एंड वी विल सिलेक्ट. चलेगा ना भैया, मैं बोल दिया अभी. तो एक नहीं, मतलब अगर 40 हो गए तो 10 सीजन हो जाएंगे ना. It is not very easy to get an opportunity in television or film studio. मतलब platforms बहुत सारे हैं, पर आने की opportunity बहुत difficult है. आपको क्या लगता है? Can you share some experience from your life on how easy to difficult it was? And some advice to the youngsters who want to come across. Difficulties are always going to be there, and I think it's part of your life, so you should be happily face it. And I think that is what is your experience that will make your base even more strong, and as a person you are more stronger. Because अभी जैसा आपने एक सवाल किया था कि 40 हो या 400 हो, आप खुद ही इतने, तो आई थिंक इंडिया में इतना सारा टैलेंट है, पर प्लेटफॉर्म बहुत कम लोगों को मिलता है. एंड इट इज़ एक्चुअली ट्रू जो हितेश जी ने बताया, दैट कि यू नो यू आर एक्चुअली देयर एट द गेट, यू आर अबाउट टू नॉक एंड समबडी विल जस्ट कम एंड टेक योर प्लेस. सो दिस इज़ अ राइट प्लेटफॉर्म. डू नॉट वेस्ट योर टाइम. लंबी लंबी क्यू में नहीं खड़े रहना है. यू डोंट हैव टू वेट एंड फिर बाद में वो
पेट में जो कॉन्स्टिपेशन वाली फीलिंग्स आती है वो नहीं होती. यू जस्ट हैव टू रिकॉर्ड, गिव योर बेस्ट शॉट, पुट इट, एंड वो 5000 रजिस्ट्रेशन में से जो बेस्ट 20 होंगे वो आगे आएंगे. एंड आई थिंक इट्स अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी एज एन एक्टर ऑल्सो टू फाइंड, बिकॉज एक ही जगह आपको सिंगिंग, डांसिंग, म्यूजिक, एक्टिंग और ये सारी चीज़ें आपको सीखने भी मिलेगी. एंड इट्स गोना बी पार्ट ऑफ योर जर्नी, एंड आप बहुत पॉलिश पे से आप आगे आ सकते हैं. एंड वो कहते हैं ना कि 40 हो या 40 लाख हो या 1000 हो या करोड़ हो, मेहनत जो करता है वही आगे तक जाता है, और उसे उसका वो नसीब में पुराने जो मुझे ये यूनुस परवेज जी ने कहा था कि आपके नसीब में है तो कोई नहीं लेके जाएगा. तो प्लीज़ हार्ड वर्क इज़ द ओनली की यू हैव. तो या ऑफ कोर्स मैं भी आज यहाँ पे, मेरी मॉम बहुत, मेरी मॉम गवर्नमेंट टीचर थी, डैड वाज इंजीनियर, तो मुझे किसी की बैकिंग नहीं थी एक्सेप्ट माय डांसिंग, सो दैट्स हाउ आई एम हियर. Question is, while the participants who are recording their acting video, what are those few things they have to take care of, you know, like make sure they do the do's and the don'ts? You know, जिनके पास art होता है, कला, उनको ना satisfaction बहुत कम होता है. तो आप 500 बार भी record करेंगे और ऐसे ये वाला angle और वो वाला angle, just be natural and give your best. और आपको एक ही take में आपको अपने आप को forward करना है. अगर best होगा तो आप बेस्ट 20 में होंगे, और नहीं होगा तो फिर सेकंड सीजन में आप होंगे. थैंक यू सो मच. आई थिंक यूजुअली दे से दैट जब शूटिंग करते हैं ना तब बहुत सारे टेक्स लेते हैं, लेकिन जो फर्स्ट सेकंड टेक होता है वही ओके टेक होता है. नहीं नहीं, रिहर्सल्स करते हैं फिर उसके बाद वन टेक होता है. ओके, संजीव जी, आई वांट टू आस्क यू, give us some thoughts about people who want to get into music, want to be musicians, maybe they are guitarists or maybe they want their music directors. Yeah. What are the things they should do and what is it they should not do actually? Well, firstly, I would say that this is a great platform because जैसे कि हम सभी लोग यहाँ बैठे हैं, and hats off to Hitesh एंड हरविजय जी जिन्होंने ये कॉन्सेप्ट खड़ा किया, बिकॉज डिजिटल इज गोइंग टू बी द फ्यूचर, इज द फ्यूचर एंड इट इज़ गोइंग टू बी द बिगेस्ट फ्यूचर. तो दिस इज़ अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर एवरी म्यूजिशियन आर्टिस्ट, आई वुड से आर्टिस्ट बेसिकली. हाँ, जहाँ तक म्यूज़िक का सवाल है तो म्यूज़िक इज़ ऑलवेज फ्रॉम द हार्ट, फ्रॉम द सोल, यू नो. तो मैं यही कहूँगा कि ट्राई टू टच सोल्स ऑफ दी जजेस, ऑफ दी ऑडियंस, and if you do that, I'm sure you'll be in the top 20 and top 4 as well, and you can of course win this great show. Music in your blood, but it was not easy, so tell us about how it was not easy for you so they don't think it's like they aren't the only ones. Well, see, easy to kuch bhi nahi hai duniya mein, kisi bhi platform pe koi bhi cheez easy hoti nahi hai. As Rashmi said, as sir said, ki मेहनत आपके हाथ में, सिर्फ मेहनत है. लक इज़ ऑल अप टू द ऑलमाइटी, वो उनके ही लिए छोड़ देते हैं. गिव योर बेस्ट शॉट, बहुत सारी मेहनत करिए, लगन से करिए, ट्राई टू टच द हार्ट एंड द सोल एंड यू विल बी द विनर फॉर श्योर. थैंक यू सो मच. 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 The good thing we have for the singing, we have two categories. We have the solo singers and also the group category also. So there'll be top 40. And if you say singing from the soul, I mean, music itself is straight from the heart. And if you get to touch someone's heart through your singing, through your music, through your dancing, through your acting, everything in fact, there's nothing like it. I think that is the key to be a winner in this. It's definitely acquired talent. मतलब बचपन से मैं थोड़ा गुनगुना रही थी, डांसिंग का भी ज़्यादा शौक था, एक्टिंग का भी कीड़ा था, और सब कुछ कर रही थी और सब साथ साथ में. I was singing a lot more than the other stuff, so I stuck to singing. इसलिए लगता है क्योंकि समझ लो कि मुंबई में है, बड़ी बड़ी लाइन लगती है, छोटे से छोटा बंदा 5-6 हज़ार रुपये
उसके लिए बहुत बड़ी चीज़ है। इस शो में वो घर बैठे ये पैसे भी सेव कर सकता है और अपना टैलेंट भी दिखा सकता है। थैंक्स फॉर यू। सो आप बताइए कि हर बाप को आप क्या एडवाइस देंगे इस शो के बारे में? As soon as they grow 14 plus, they can apply on House of Performance. So that is what we are looking at. So the vision is that as soon as they are 14, House of Performance will give you a platform. Please enroll in that. We can be there for them. The father is going to be for all the children. So remember that. Yeah. I'd like to ask Leslie, now you please give advice because you are the man. You've been teaching all kinds of youngsters from, I think, all of them from here to here are all under you, and you're still younger than all of them. So I think you're the one. Well, I can't give you any more advice. I think everybody has really put in all the key elements. And like I said, you need passion. But, you know, it's really the your 100% of you wanting to do it, wo junoon hona bahut zaruri. जब जुनून होगा ऑटोमेटिकली यू विल ट्राई योर बेस्ट एंड देन ऑफ कोर्स टॉप 20 हो जाएंगे फोर आ जाएंगे लाइक यू सेड नेक्स्ट सीजन सो यू हैव टू हैव द जूनी यू नो व्हेन आई स्टार्टेड विद इंडियन आइडल जब मैंने पहला किया था फर्स्ट वन यू नो अभिजीत सावंत जो भी जुनून था कि मैं गाना ही है और मुझे विन करना ही है और किसी हालत में टुडे यू सी अ सिंगर लाइक के सो आई इंट्रोड्यूस के एज अ यंग सिंगर और वो गाने बिकॉज ही इज़ टू कम टू मी से सर मेरा एल्बम करते हैं प्लीज़ मेरा एल्बम वो उस टाइम बिजी थे लेकिन हो गया एल्बम कर लिया लेकिन वो जुनून में जो यारो दोस्ती गाना बन गया और पल हम रहे आना रहे कल वो गाने आज आप कोई भी कॉलेज में जाओ 2018 में एवरीबडी सिंग्स इट लाउडर देन आई डू तो इट इज़ बिकॉज ऑफ द पैशन एंड द जुनून वही रहेगा सो ऑल द आर्टिस्ट शुड हैव जुनून आई फील दैट्स मोस्ट इम्पॉर्टेंट You, sir, can you sing for us two lines to we can end the press conference with you? Harsh, you can join me. Yaro dosti badi haseen hai ye na ho to kya phir bolo ye zindagi hai koi to dilbar ho ya begaraz tera ho ya कोई तो हो राजदार साथ में गाओ ना यारो दोस्ती बड़ी ही हसीन है ये ना हो तो क्या फिर बोलो ये जिंदगी ही है आपको लगता है कि आप जो प्रेस में आप गा नहीं सकते आई थिंक एवरीबडी इज टैलेंटेड ओके तो एवरीबडी चलो साथ में गिव मी अ बीट वन टू थ्री यारो दोस्ती बड़ी ही हसीन है ये ना हो तो क्या फिर बोलो ये जिंदगी है कोई तो दिल भर हो यार बेगरज तेरा हो यार कोई तो हो राजदार वन मोर टाइम एवरीबॉडी यारो दोस्ती बड़ी ही हसीन है ये ना हो तो क्या फिर बोलो ये जिंदगी So that's the lovely thing about being all friends, all from the entertainment fraternity. Or jo entertainment bhi nahi hai, wo bhi dost hai. It's not only entertainment. I think people should stay friends. They should have no life without friends. Ganesh sir, mera sawal aapse. सर आपने जब अभी तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म हो गए डांसिंग के लिए डीआईडी है बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं तो आपने जब शुरुआत की थी आपको कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था अगर इस बारे में कुछ शेयर करना चाहें किस चीज के लिए सर डांसिंग के लिए और कोरियोग्राफी अच्छा देखिए मेरी जर्नी बहुत लंबी है मुझे लगता है इनके लिए 10 सीजन भी कम पड़ेंगे जनरली बता रहा
क्योंकि आई स्टार्टेड एज अ जूनियर आर्टिस्ट जब 13 साल की उम्र में जूनियर आर्टिस्ट था, 15 साल की उम्र में ग्रुप डांसर था, 17 साल की उम्र में असिस्टेंट कोरियोग्राफर था कमल मास्टर जी के पास, और 19 साल की उम्र में मैं इंडिपेंडेंट कोरियोग्राफर था। और मुझे अभी कम से कम 32 ईयर्स हो गए इंडस्ट्री में, और बहुत लंबी जर्नी थी। और मेरे फादर बहुत बड़े डांसर थे, कृष्णा गोपी, जो इनके डैडी के साथ ग्रुप डांस में काम करते थे, पीएल राज मास्टर जी के साथ। मैंने राज जी के साथ भी बहुत काम किया। तो देखिए, मुसीबतें तो बहुत थी, लेकिन करना था, क्योंकि एक ख्वाब था मेरा, नहीं मेरे पिताजी का, कि उनको कुछ बनना था। जब मैं 10 साल का उनकी डेथ हो गई, उसके बाद वो ख्वाब मैं लेके आया हूँ यहाँ पे कोरियोग्राफर का, और वही कंप्लीट कर रहा हूँ अभी तक। ऐसा लगता नहीं पूरा हुआ, कोशिश कर रहा हूँ। अब तक आपने अपने आप में क्या चेंजेस देखे? कपड़े दिखे ना चेंजिंग, बाकी तो वही, दिल से वही सब कुछ, कपड़े बदलते। पहले पुराने जमाने बाल लंबे होते थे, अभी छोटे हो गए और अलग अलग स्टाइल हो गया, लेकिन दिल से तो वही हूँ, अंदर से वही सब चीज़ें मैं, जो आज से 30 साल पहले कोरियोग्राफी कर रहा था, चाहे वो घातक का गाना हो, मारा रही छम्मा छम्मा हो, या आज का चिकनी चमेली हो, वही है, सिर्फ अंदाज बदल गया है, नया तरीका हो गया है, नया स्टाइल हो गया है, टेक्निक नई स्टाइल हो गई। अभी भी स्ट्रगल ही कर रहा हूँ, सीख ही रहा हूँ, इसलिए मैं गुरु नहीं बन पाया अभी तक, स्टूडेंट नहीं हूँ। कोशिश यही करता हूँ कि जिंदगी भर स्टूडेंट ही रहूँ। गणेश सर, जैसा आपने बोला कि डिजिटल जो प्लेटफॉर्म है, हाँ, वो बहुत ज़्यादा मौका दे रहा है। हाल ही में हमने देखा मध्य प्रदेश के एक प्रोफेसर को, जिन्होंने डिजिटली बड़ा धमाल मचाया, डांस उनका बहुत है, आपने वो देखा, आपका क्या रिएक्शन? खास करके वो गाना कमल जी का ही था, इसलिए मैं सेना मीना से साथी से मैं नहीं बोल सकता हूँ, मेरे प्यारे भाई गोविंदा जी का गाना है, और कमल जी ने किया था मनाली में। देखिए क्या है कि मुझे ये नहीं पता कब किसको क्या पसंद होगा, जब जिसको जो चीज़ पसंद आ गई, आप लोगों ने, पब्लिक ने उसको लाइक किया, उठाया, वो मतलब बहुत ही प्यारी चीज़ थी, और उन्होंने बहुत ही दिल से डांस किया। उसके बाद उन्होंने कोशिश की वापस घर में करने के लिए, वैसे नहीं हुआ। उन्होंने जो शादी में किया, वो इतना जान लगा किया, बहुत ही प्यारा किया, मैंने कम से कम 100 बार देखा उनको, उनके एक्सप्रेशंस, वो वही चीज़ जो हम लोग करते हैं, और वही चीज़ आम इंसान करता है, और मेरी कोरियोग्राफी वही होती है जो आम इंसान करते हैं, चाहे वो ततर ततर कर लो, मल्लारी कर लो, खली वली कर लो, या जो भी गाना कर लो, हवन कुन कर लो, तो वो आम इंसान जो स्टेप करता है, मैं वही करता हूँ। इसलिए मुझे अभी तक पता नहीं चला कि मेरे डांस का फॉर्म क्या है, जेन्युइनली बता रहा हूँ। लेस्ली सर, जैसा गणेश ने कहा कि चीज़ों की रिकॉल वैल्यू का आपको पता नहीं चलता, क्या मानते हैं कि डिजिटल में, और आप लोगों ने तो एक वक्त पे हिप हॉप को इस तरह बढ़ाया, आज क्या चीज़ें हैं जो ज़्यादा डिजिटली चलने वाली हैं म्यूज़िक के लिहाज से? पहले तो मतलब डिजिटल नहीं था, तो उस टाइम टीवी थी, टीवी पे एमटीवी चैनल भी जो भी है, ऐसे बॉलीवुड से अलग म्यूज़िक स्टाइल, वो सब वो दोनों चैनल पे ज़्यादा चलते थे, वहाँ से स्टाइल शुरू हुआ है। अब जो डिजिटल आ गया, अभी किसी के हाथ में कुछ भी नहीं है, जिसके पास पैसा है वो प्रमोट करता है, लेकिन सही बात जो है कि जो असली आर्ट है वही वायरल चलता है। हाँ बहुत है यहाँ पे, बोलिए सर। तो अभी सुना था बीच में कुछ मतलब तरीके से योजनाबंद आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करने वाले हैं एज एन एक्टर, वो हो गया, वो एयरपोर्ट पे किसी ने, आपके एक बंदे ने यूट्यूब पे छाप दिया, मैं बहुत छुप रहा था कि मैं कुछ ऐसे दिख गया हूँ, लेकिन कुछ हुआ नहीं। तो आप बता दीजिए ना। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, मुझे तो चेहरे से अभी भी वैसे ही लोग समझते हैं, मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि ऐसे कहीं से निकल जाऊँ, लेकिन सामने आता और ऐसे करते, आपको कहीं देखा है,
हाँ बोला नहीं आप गणेश हेगड़े नहीं गणेश आचार्य नहीं नहीं आप अहमद खान नहीं गणेश आचार्य से बहुत मन करते हैं तो और कोशिश जारी है मैं थोड़ा सा बीच में अभी थोड़ा बीमार हो गया था लेकिन मैं कोशिश और कर रहा हूँ कि और पत्ता हूँ जिससे मैं और 15 साल काम कर सकूँ बस माय क्वेश्चन टू जजेस आजकल रियलिटी शोज होते हैं जो सैटेलाइट चैनल्स के रियलिटी कम होती है शो ज़्यादा होता है यहाँ पे क्या कुछ देखने को मिलेगा देखिए ये डिजिटल है यहाँ पे जैसे एक कहा इन्होंने कि एक वायरल हुआ वीडियो जिन्होंने गाना किया हमें ये वही मौका है जहाँ पे आप अपना टैलेंट फर्स्ट वीडियो पे रिकॉर्ड करो भेज दो ये वीडियो पे जाके हम तक आएगा और हमको जो बेस्ट लगेगा हम उसमें से उसको 20 बेस्ट 20 चूज करेंगे और हर जजेस के पास चार चार आएंगे उसमें सब तो यही मौका है कि आप अपना टैलेंट और इतना भी कह दूँ कि दिस इज फर्स्ट इम्प्रेशन एंड लास्ट इम्प्रेशन आपका फर्स्ट वीडियो है जो आपको एक मौका देगा जहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मिलेगा खुद कर रहा हूँ मेरे गाने मैंने जुड़वा 20 साल पहले की थी अभी वापस की थी हाँ एक दो तीन भी की पता नहीं मैंने तो बहुत कोशिश की मैं अच्छा करूँ लेकिन देखिए क्या है गोल्ड इज गोल्ड हम तांबा है कितना भी कर ले घस ले गोल्ड नहीं बन सकते वो जो था उन्होंने बेस्ट मैंने जैकलिन ने बेस्ट करने की कोशिश की थी मेरे लिए बहुत टेंशन की बात थी क्योंकि सरोज जी ने किया था वो गाना और उस गाने में मैं ग्रुप डांसर था एक दो तीन में और उसके अलावा अहमद खान डायरेक्टर मैं कोरियोग्राफर तो बहुत टेंशन में मैंने वो गाना किया पसंद आया मैंने अपने तरफ से 100% किया जितना किया तो ठीक है भैया हां ही इज राइट बहुत सिंपल सा है बहुत चलिए सर हो जाए सर आप लोग को फोटोग्राफर का फ्लैश खींच लो ना गणेश जी माधुरी जी का भी ऑनलाइन स्टार्ट किया था उन्होंने और वो लेसन्स भी देती हैं इसमें तो इसमें ऐसा कुछ होगा नहीं ऐसा कुछ नहीं है इसमें इसमें आपके पास जो टैलेंट है आप हमको भेजिए हम उसको जज करेंगे और आपको सिलेक्ट करेंगे ऐसा कुछ हम सिखा नहीं रहे किसी को कि हम कोई आएगा वो हम उनको बताएंगे कि आप ऐसा कीजिए वो अपना बेस्ट भेजेंगे हम उस बेस्ट में से बेस्ट चूज करेंगे और सिलेक्ट करेंगे विनर करेंगे तो सिलेक्ट करके इनको आप आगे फिल्मों में या ऑफकोर्स अगर अच्छा टैलेंट था डांस अच्छा रहा तो आई विल गिव यू चांस फॉर डांसिंग असिस्टेंट हर चीज़ में चांस दूंगा एनीवेज बाकी हाँ जी अगर जो बेस्ट चार हुए हमको जितने जजेस हैं जो भी जिनको हमको लगा कि ये बेस्ट है तो हम जरूर मौका देंगे मौका तो मतलब क्या देने की जरूरत ही नहीं वो अपने आप मिल जाएगा उनको बेस्ट हो गए तो उनको मौका जैसे मुझे मिला इनको मिला इनको मिला वैसे हर किसी को मिलेगा नहीं ऐसा नहीं पड़े हम पहले से पता क्या है पहले से पता क्या है नहीं देखिए मेरे को तो आप इतने साल से जान रहे हैं मेरे साथ तो हर किसी की पटी पीछे से भी कोई बोलता है गणेश जी पटे कि नहीं पटे तो हम लोग सब मिलके आए हम लोग सब यहाँ पे बहुत प्यार से आए हमारे चेहरे आपको अच्छे लग रहे तो जरूर पटेंगे along with that you'll be getting 111,111 rupees as a cash prize and along with that they are also going to make a music video specially for the winners in which all the four winners will be included so the musicians will be doing the music the actors would be acting the singers would be singing and likewise they'll make a music video right and also they will be the mentors for the next season so these are the three prizes Thank you. Okay. Thank you. Thank you.
देखिए ये वो प्लेटफॉर्म है। सबसे पहले बात तो ये बोल दूं कि मैं किसी रियलिटी शो में जज रहा नहीं हूँ ना कर रहा हूँ, लेकिन ये ऐसा एक यूनिक कॉन्सेप्ट है जहाँ पे मुझे ये कहा गया है कि डिजिटली लोग अपने टैलेंट भेजेंगे, इन लोग सिलेक्ट करेंगे, उसमें से बेस्ट 20 में से 4 जो डांसर्स आएंगे वो मुझे सिलेक्ट करना है, उसमें से मुझे जज करना है। तो ये बहुत ही मेरे लिए बनने का क्योंकि जज करते वक्त कौन से चीज़ों पर आप ध्यान देंगे? देखिए ध्यान तो क्या, जो इधर टैलेंटेड दिखा मुझे ऐसा लगा कि ये है वो बंदा, तो डेफिनेटली उसको चूज करूंगा, उसको बेस्ट इन लोग के हिसाब से डिक्लेयर करूंगा। जिस तरह से रियलिटी शो है जितने भी टीवी पे जजिंग की बात करें तो आपका क्या ख्याल है, जो जजिंग होती है वो रियल होती है या ऑल स्क्रिप्टेड? देखिए मुझे इसके बारे में जेन्युइनली कुछ नहीं पता क्योंकि मैंने अभी तक कोई शो जज किया नहीं है, और ये भी शो मैं इसलिए जज कर रहा हूँ क्योंकि इसमें इन लोग सिलेक्ट करके लाने वाले हैं, इसमें कोई मार्किंग नहीं है कि 1 से 10 या कोई ऐसा कोई डायलॉग नहीं है या कोई ऐसा इमोशनली फीलिंग्स नहीं है। ये बहुत ही स्ट्रेट रियलिटी शो है कि आप अपना टैलेंट दिखाओ, डिजिटली अपलोड करो और बेस्ट बन जाओ। अरे डब्बू अंकल आपने दिल जीत लिया, मुझे गोविंदा जी की याद दिला दी, आई लव यू, कभी मिलिएगा मुझे आके। थैंक यू। आपने संजू संजू के पिक्चर में भी गाना कोरियो, एक गाना नहीं सब गाने, सब गाने कोरियो। हाँ जी। तो संजू का ट्रेलर आउट हुआ है, आपने देखा कितना? बहुत ही जबरदस्त। उसके बाद अभी गाना भी लॉन्च हुआ है संडे को, मैं बढ़िया तू बढ़िया, वो भी देखिए बहुत अच्छा है। और मैं ये बोलूँगा कि पिक्चर बहुत ज़बरदस्त बनी है, राजू की फर्स्ट फिल्म जो इंटरटेन के अलावा इमोशनली बहुत अच्छी लग रही। ट्रेलर देख के मैं लंदन में था, वेल नमस्ते इंग्लैंड के लिए, मैंने वहाँ से राजू को फ़ोन लगाया, वो राजू बहुत ज़बरदस्त है और मुझे उम्मीद है ये बहुत बड़ी हिट होगी फिल्म। अरजीत जी कितना जब आप पूरे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे, माफ कीजिए रोजा भी खोल रहा हूँ बात भी कर रहा हूँ। हाँ ठीक है खोल लीजिए बाद में बात करेंगे। ओके कितने गौरव की बात है गणेश जी का यहाँ होना और ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट सिर्फ एक हफ्ते नहीं क्योंकि आपके बच्चे को मौका नहीं मिला, आपने पूरा पूरा कॉन्सेप्ट पूरा आइडिया आपने यूटिलाइज कर लिया और उसको ऑनबोर्ड लिया है, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? और वो यंगस्टर्स जो कुछ बनना चाहते हैं उन्हें मौके नहीं मिल पाते हैं, उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? प्लस गणेश जी का यहाँ होना कितना हौसला बढ़ाता है, सच अ प्राउड मोमेंट गणेश जी इन सर्विस। एब्सोल्युटली आप जो बोल रहे हो बहुत सही है, ये जब भी कॉन्सेप्ट मैंने जब भी मेरे पार्टनर से डिस्कस किया था, बैकिंग तो था ही कि हम लोग करने वाले हैं, लेकिन जब भी हमको पता नहीं था कि ये कॉन्सेप्ट अगर हम एस्टीम जजेस के पास लेके जाएंगे, गणेश सर के पास लेके जाएंगे, वो हाँ बोलेंगे ना बोलेंगे, और जब भी जैसे ही गणेश सर फर्स्ट टाइम मिले आई इतने हम्बल आदमी मैंने कोई सेलिब्रिटी नहीं देखा आज तक, और जस्ट बिकॉज वो हमारे साथ है इसलिए नहीं बोल रहा हूँ, ये हम मुझे 3 से 4 बार मिले अभी तक और हमेशा उन्होंने प्रेफरेंस दिया है, तो उनका हाँ बोलना कि मैं इस शो से जुड़ूँगा वही एक हौसला था मेरे लिए कि मैं कुछ आगे करूँ, तब जाके मैंने दूसरे सेलिब्रिटी से बात करी, अगर गणेश जी ने हाँ नहीं बोला होता तो मेरा हौसला टूट जाता, तो मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात है। ओके हितेश आप क्या कहना चाहेंगे, कितनी सही शुरुआत है, इतना अच्छा रिस्पॉन्स है, इतने बड़े दिग्गज इसका हिस्सा है जो सपोर्ट कर रहे हैं, जो खुद एक बहुत बड़े रियलिटी शो का हिस्सा रहे हैं, इतने सालों का तजुर्बा रखते हैं इंडस्ट्री में, गणेश जैसे दिग्गज लोग यहाँ मौजूद हैं, क्या कहना चाहिए? गणेश जी इज द बेस्ट, जैसे हितेश ने कहा कि हमको मालूम नहीं था कि हमको हाँ बोलेंगे, सही है, पर जिसने जो हाँ बोल दी हमारे सब आ गया, और ये गणेश जी आ गए यानी कि गणेश भगवान आ गए हमारे लिए। ओके डू यू गेट इमोशनल, डू यू गेट नॉस्टैल्जिक जब इस तरह के नए लोग नए मेकर्स मिलते हैं और आपको अपने दिन याद आते हैं? ऑफ कोर्स देखिए नई चीज़ नए कॉन्सेप्ट नई चीज़ें जो लेके आए हैं उनके लिए तो मेरा सपोर्ट हमेशा रहा और कई सालों से है और अभी करता रहूँगा इसके बाद भी, और मैं भगवान से दुआ करूँगा कि सीज़न 1 नहीं इनके सीज़न 10, 12 जितने हो और सक्सेस हो, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप ये प्लेटफॉर्म ये मौका छोड़ेंगे नहीं, प्लीज़ प्लीज़ जल्दी से भेजिए अपने वीडियोस और कामयाब। ओके गणेश जी डू यू एग्री विद दिस, इनोसेंट इज द मेन पावर दिस पीपल कैरी, यू नो? यस ऑफ कोर्स दे आर बोथ आर वेरी इनोसेंट एंड वेरी जेन्युइन। मैं बहुत मुश्किल से किसी रियलिटी शो को हाँ बोलता हूँ, एक डिजिटली है और इनके जब मैं फर्स्ट टाइम मुझे लेके आए
और जिमी करके एक डांसर लड़का है, वो मेरे पास लेके आया था, उसने मुझे कहा कि इन लोग कर रहे, और मैं इनसे मिला और मैंने इमिजिएटली हाँ बोल दिया। ओके थैंक यू जी। मुझे लगता है कि जैसे टीवी पे पहले शुरू हुआ था इंडियन आइडल, जब उसमें जो मैंने काम किया था, वहाँ से अब जो डिजिटल शुरू हुआ है वो तो बस अपने टीवी सेट पे नहीं है, आपके मोबाइल पे है, वर्ल्ड वाइड सब जगह है, तो इतने लोग और आपको देखते हैं जो आपका टैलेंट क्या है, आपका सिंगिंग क्या है, डांसिंग क्या है, परफॉर्मेंस क्या है, तो आई थिंक कि डिजिटल में जो पावर है वो टीवी से बहुत आगे है, और जहाँ जहाँ तक कोने कोने के वर्ल्ड में पहुँचता है एक टाइम, आई थिंक वो पावर जैसे ये शो जाएगा फट करके इट विल बी देयर विद एवरीबॉडी और इतने लोग देखेंगे। डिजिटल को ऑप्शन ही नहीं है, ग्रो वेरी फास्ट तो करना ही है उसको, बिकॉज वो आप हमारा फ्यूचर है। तो आजकल आप सीडी नहीं लेते हैं, ना पेन ड्राइव पे कुछ गाना लेते हैं, वो सब वो भी पुराना हो गया। अभी आप स्ट्रीमिंग करते हैं, बस कोई गाना सुनना है तो बस बटन प्रेस कर लो, कहाँ से गाना बजता है आपका जो चॉइस का है, तो वहाँ से और आगे कहाँ जाएगा वो सोच। सर कभी भी कोई एक नया आइडिया आता है तो वो चांसेस होते हैं कि सक्सेसफुल होगा या फिर नहीं होगा, तो आपको क्या लगता है कितना सक्सेसफुल हो पाएगा? देखो मेरा कहना है कि जैसे शो इनका आइडिया है, उनको ऐसा लगता नहीं कि सक्सेसफुल नहीं होगा, तो उनको नहीं लगता है कि सक्सेसफुल नहीं होगा, उनको लगता है कि सक्सेस होगा, इसीलिए उन्होंने किया है। अब शो जैसा होगा आगे जाके लोग पसंद करेंगे तो सक्सेसफुल होगा। सेम जैसे मैंने अभी मेरा एक YouTube पे मेरा खुद का म्यूज़िक चैनल शुरू किया है, तो एक ही गाना है अभी मई में शुरू हुआ, तो गाने का नाम है पैसे की माफ़ी आँख, और वो गाना एक है जाते जाते पता नहीं किसी को अच्छा लगे नहीं, तो वो हम लोग करते हैं कि वो हमको अच्छा ही लगता है, और इन्होंने भी जो शो स्टार्ट किया है इज़ बिकॉज दे लव इट, और उसके अलावा जब बाहर जाए तो इज़ गोइंग टू साउंड यू नो बाय द पब्लिक डिमांड। अभी हम जो शो दिस इज़ कार्या, वो मेरे साथ मेरे शो में हमारे साथ गाते हैं, वो जब स्टेज पे आए गाएगी मेरे साथ गाएगी बैंड के साथ गाएगी, अच्छा लगेगा तो ही लोग विल वो सक्सेस होगा, हमको तो लगता है हम अच्छा गाते हैं। सो जो नया चीज़ करते हैं मुझे लगता है सबको अच्छा ऐसा लग रहा है कि इट्स वेरी गुड और हमको प्रेजेंट करना है, उसके बाद वो पब्लिक में। थैंक यू थैंक यू सो मच। तैयारियाँ हमसे ज़्यादा तो उनकी स्ट्रॉन्ग होगी, तो उन्हें जज करने के लिए आई थिंक हमें मेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग रहना पड़ेगा, सो बिकॉज व्हेन यू हैव लॉट ऑफ ऑप्शंस तो वो ऑप्शंस में कहीं एक भी आप मिस ना कर जाए, एंड आई बिलीव इट्स अ वेरी वेरी ब्यूटिफुल एंड अ ऑसम प्लेटफॉर्म टू शो योर आर्ट एंड टू शो दैट व्हाट कैपेसिटी यू हैव, बिकॉज डांस सिंगिंग एंड एक इंसान में इतनी सारी गुण भी होना वो भी बहुत अच्छा था, और बहुत सारे ऐसे म्यूजिशियन आई मस्ट से, बिकॉज मुझे जब मैं ट्रैवल करती हूँ तो आई ओनली गेट टू मीट लॉट ऑफ गुड म्यूजिशियन एंड अ सिंगर जो जेन्युइनली बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन उनके पास बहुत स्ट्रॉन्ग प्लेटफॉर्म नहीं होता, आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट शो फॉर देम। घर में ही बैठ के इमीडिएटली जब आप डाल देते हो, तो जैसे आपने किसी ने वायरल वीडियो के बारे में पूछा था, तो आई थिंक दिस इज़ द राइट प्लेटफॉर्म, और इसके बाद उनकी जो आगे की चढ़ाई थोड़ी ईजी भी हो जाती है, बिकॉज यहाँ से ही थोड़ा सा पॉलिश होके जाएंगे तो आगे पहुँचते पहुँचते आई एम श्योर दैट वो अपनी अपनी जगह पहुँच भी जाएंगे। एंड इसमें पांच अलग अलग जगह हैं, अपना डांस एक्टिंग सिंगिंग और उसके अलावा भी दो म्यूज़िक में भी एक ऐसी कैटेगरी उन्होंने रखी है कि ग्रुप और सोलो, तो सोलो एंड ग्रुप दोनों में ही इतना बड़ा टफ कंपटीशन होने वाला है, विच इज़ डेफिनेटली यू राइट इट इज़ गोइंग टू बी डिफिकल्ट। लक्ष्मी एज अ जज क्या खास चीज़ें देखने वाले हैं जो भी कंटेस्टेंट अप्लाई करते हैं और आपके सामने परफॉर्म करते हैं? खास तो डेफिनेटली आप जब एक एक्टर आप देखते हैं परफॉर्म करते हुए, उससे म्यूज़िक सिर्फ चला दो तो भी उसे इमोट करना पड़ता है, इमीडिएटली उसे एक मूड से दूसरे मूड पे फ्लक्चुएट करना पड़ता है, इमीडिएटली अपना स्विच ऑन स्विच ऑफ करना पड़ता है, कई बार हंसाना कॉमेडी के टाइमिंग्स और सब ये छोटी छोटी चीज़ें वो सारी चीज़ें हम देखेंगे कि ना कि जब आप आए ऑडिशन दे परफॉर्म करके और आप चले जाएँ। डांसर भी है और डांसर भी है,
रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ओके रश्मि, आप एक्टर भी हैं, डांसर भी हैं और अब आप जज हैं, तो क्या ज़्यादा चैलेंजिंग है आपके लिए, क्या ज़्यादा मुश्किल है परफॉर्म करने की जज करना? आई थिंक जजिंग इज मोर नर्वस एंड वेरी डिफिकल्ट जॉब टू डू इट, बिकॉज़ सी आई एम ट्राइंग टू टॉक बट द परफॉर्मर इज सो लाउड आई एम नॉट एबल टू टॉक। सो ऐसे परफॉर्मर्स को जज करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। ये शो एक यूनिक शो है और जो म्यूजिक की कैटेगरी है जो सोलो और बैंड, ये फर्स्ट टाइम आ रहा है इसमें और ये हमारा ड्रीम प्रोजेक्ट है और सबसे बड़ा ऊपर जाएगा ये। सर कोई टेलीविजन मैं शोज़ करती हूँ तो मुझे टीवी में ना एक डिफिकल्टी हमेशा हुई है क्योंकि उन्होंने मुझे एक किरदार में इतना प्यार दिया और वो भी कुछ ज़्यादा ही लंबे समय तक दिया। उसके बाद मेरा एक दूसरा शो आया तो अपने किरदार को वॉश अप मतलब वही इंप्रेशन को हटाने के लिए थोड़ा सा मुझे वक्त लग गया था एज फ्रॉम तपस्या टू शॉर्टवरी। सो द जर्नी वॉज वेरी डिफिकल्ट, येट मैंने तपस्या के बाद 3 साल का ब्रेक लिया था और उसके बाद मैंने ये शो किया था। बट स्टिल एज एन एक्टर आप में कुछ हमेशा वो खास नयापन और लोग आपको जब एक्ट करें तब आपके साथ कनेक्ट भी करें और वो क्यों आपका शो भी देखे, तो आई थिंक दैट क्वालिटी ऑलवेज हैज़ टू बी देयर। मैंने एक शो ऐसा किया जिसमें मैं ग्रे थी, एक शो ऐसा किया है जिसमें मैं बहुत रोमांस कर रही थी। अब मैं कुछ नया करना चाहूँगी जो मतलब बहुत अनयूजुअल जो रश्मि ने नहीं किया था। डेफिनेटली आई एम लुकिंग फॉर समथिंग वेरी पावर पैक्ड इन पावरफुल परफॉर्मेंस एंड दैट इज़ द वन ऑफ द रीज़न आई हैव चोजन दिस शो बिकॉज दिस जर्नी इज़ गोइंग टू बी इवन मोर ईजी फॉर मी टू अंडरस्टैंड लॉट मेनी थिंग एज एन एक्टर। रश्मि जैसे आपने हमने जो है गणेश जी को पूछा था कि उन्होंने जब करियर की शुरुआत की तो क्या डिफिकल्टीज फेस करनी पड़ी थी, आपको अगर थोड़ी सी जर्नी के बारे में आप अगर बात करना चाहें हमारी ऑडियंस के साथ। मेरी जर्नी जैसे मैंने कहा था कि डिफ़िकल्टीज़ हमेशा आती है लेकिन मैंने कभी डिफ़िकल्टीज़ को ऐसे देखा ही नहीं। मुझे पता था कि ये अभी प्रॉब्लम होगी, क्रिटिसिज्म बहुत होता है, इनसिक्योरिटी एक्टर्स में बहुत होती है, अदरवाइज़ आप दूसरे जो डिपार्टमेंट होता है डायरेक्शन क्रिएटिव उसमें भी मैं बहुत सहमी हुई और बहुत शांत रहती हूँ। मैं अपने काम के अलावा ज़्यादा बात नहीं करती हूँ, बट ये सारी डिफ़िकल्टीज़ होता है कि मेरे रोल कट कर दिए जाते थे, डायलॉग्स कट कर दिए जाते थे, लाइटिंग्स में भी बहुत एक्टर्स होते ये छोटी छोटी चीज़ें बहुत ध्यान रखनी पड़ती है कि आपको कोई शेडो ना लगे और ये छोटी छोटी चीज़ें ताकि मैं गंदी दिखूँ। तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें मैंने बहुत देखी है, बट कहते हैं ना कि हार्डवर्क इज़ दी ओनली की, मेरे काम ने ही मुझे हमेशा आगे बढ़ावा दिया है, तो दैट इज़ द रीज़न आई एम स्टैंडिंग हियर। एंड फिर ऐसे बहुत सारी आज भी तकलीफें ऐसी आती हैं कि हम लोग वहाँ तक पहुँच जाते हैं, नॉट ओनली विद हिज सन विद मी ऑल्सो बिकॉज द कॉम्पिटिशन इज़ वेरी टफ दीज डेज, कि हम वहाँ तक पहुँच जाते हैं एंड समबडी विल कम एंड ग्रैब इट ईजिली एंड दैट पर्सन इज़ एक्चुअली नॉट मतलब ये उसके लिए डिजर्व करने वाली बात भी नहीं होती, बट दे गेट्स इट। सो या तो बड़े एक्टर्स के साथ ऐसी प्रॉब्लम होती है, आपको लगता है कि बड़े एक्टर्स के साथ जब भी काम करते हैं तो कहीं ना कहीं रोल ओवर शेडो हो जाते हैं? नहीं, बट आई थिंक व्हेन योर वर्क इज़ वेरी गुड नो सो आपको कोई पीछे हटा ही नहीं सकता। थैंक यू। मैंने खुद बहुत लंबी लाइन में खड़े होके मैंने ऑडिशन दिए हैं एंड दिस इज समथिंग वेरी डिफरेंट कि आप लोग घर पे बैठे अपलोड करो, तो आई थिंक बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन होने वाला है। सो ऑल द बेस्ट इन लाइक कलेक्टिंग ऑल द इन्फॉर्मेशन एंड इट्स गोना बी डिफिकल्ट टू जज द कॉम्पिटिशन ऑल्सो। कंपटीशन के बारे में, कंपटीशन जैसे मैंने बोला कि इट्स अ बिग प्लेटफॉर्म, कि जैसे मैंने डिजिटल प्लेटफॉर्म पीपल हु आर स्ट्रगलिंग उनको मैं प्लेटफॉर्म दे रहा हूँ, बस मेरे लिए वही ड्रीम है। जैसे मैंने ये आई वांट टू मेक इट अ पैशन आल्सो आगे जाके सीज़न 1, इसलिए वो विजन से हम लोगों ने सीज़न 1 लिखा हुआ है क्योंकि मुझे आगे जाके सीज़न 2 भी करना है और सीज़न 3 भी करना है और ऐसे ही करके जाना है मुझे। सो कोई आइडिया को रियलिटी में लाना कितना डिफिकल्ट होता है और
मुझे डिफ़िकल्ट नहीं लगा बिकॉज मिस्टर गोहिल थे तो मुझे डिफ़िकल्टी बहुत कम हो गई क्योंकि बहुत कंस्ट्रेंट्स भी थे वो मैं डिटेल्स में तो नहीं बता सकता लेकिन कंस्ट्रेंट्स थे लेकिन बैकबोन मेरे पास इतना था अच्छा था कि मुझे थोड़ी डिफ़िकल्टी इतनी नहीं लगी। हाँ टू गेट द जजेस अलॉन्ग एंड टू गेट देम थोड़ा डिफ़िकल्ट था बिकॉज हमारे लिए फर्स्ट टाइम था कि कैसे कहाँ से कैसे अप्रोच करें। संजीव इज़ माई चाइल्डहुड फ्रेंड वी बीन स्टार्टिंग सिंस केजी। इन्होंने और गणेश सर ने जब भी पहली बार हाँ बोल दिया तभी हिम्मत हुई हमारी कि आगे जाएंगे वरना अगर वो लोग मना कर देते तो हिम्मत टूट जाती। And congratulations for coming on the board for this. Thank you. Ashi, do you think the Indian Idol, the format and the things from your time has changed for better or the things are going on another level? I think there's now so many of the different singing platforms, but it's still evolving. There's still new stuff happening. There's a lot more masti happening than the focus on singing, but there's still so much more talent coming out, which is the main idea. And so many new talent are being discovered. And this also is like the perfect platform for more talent to be discovered. People who cannot travel for auditions, people who cannot get out, and this is like the ideal most platform for something like that. बहुत अच्छी बात कही आपने कि उनकी कहानी पे ज़्यादा आजकल ड्रामा पे ज़्यादा हो जाता था तो यहाँ पे लोगों को निकट ज़्यादा वो सब चीज़ें नहीं होंगी एंड फोकस होगी ऑन द टैलेंट। यहाँ पे फुल फोकस टैलेंट पे ही है। हम लोग सिर्फ जजिंग में आएंगे और जजिंग करने के लिए वीडियोस जजिंग के लिए एंड इट विल बी जस्ट प्लेन वीडियोस बीइंग शो। पर इसमें आप लोग दिखेंगे नहीं क्योंकि मैंने आप लोग देख रहे हैं वो हमें कैसे पता चलेगा कि आप लोग देख रहे हैं? लोग दिखेंगे बाद में नहीं अभी एज फार एज द बैकड्रॉप इज कंसर्न जो अपलोड करेंगे हम लोगों ने क्या किया है कि लोकल जजेस जैसे होते हैं भक्ति कुबावत हरसेल्फ शी इज़ अ सेलिब्रिटी एंकर वो एक एक्ट्रेस भी है गुजरात में वेल नोन एक्ट्रेस है तो जो भी वीडियोस आएंगे हम उनको दिखाएंगे। जैसे सिंगर्स है बहुत सारे स्पेलिंग से आई वुड नॉट नेम इट राइट नाउ आई वांट टू रिवील द पैनल अगेन लाइक दिस शो इन द नेक्स्ट वन मंथ। जैसे ही रजिस्ट्रेशन क्लोज होता है हम लोग एक गुजरात प्रेस मीट कर रहे हैं जहाँ पे हम लोग सबको सब वो जो ज्यूरी जिसको स्क्रूटिनाइज करेगी हम उनको इंट्रोड्यूस करेंगे कि कैसे बैक पैनल स्क्रूटिनाइज हो रहा है और सिलेक्शन हो रहा है वो एक ऑल वेल नोन फेसेस ही होंगे और वेल नोन सेलिब्रिटीज ही होंगे। देन वी विल कम बैक इन फॉर द फाइनल्स। दुखिया मैम सेकेंड नहीं जो भी सर जय मैडम सर कर लाइट ऑन कर लाइट बंद कर लिया हो गया तेरा ओके Thank you.
biggest song. Yes, I'm good.